भारतीय सेना का एक जवान समुद्र में बोट से पेट्रोलिंग कर रहा था, लेकिन थोड़ी दूरी पर चार आतंकी फायरिंग करते हुए क्रूज शिप का पीछा करके शिप पर कब्जा कर लेते हैं और सभी यात्रियों को बंधक बना लेते हैं। फिर सभी यात्री चीखने चिल्लाने लगते। इधर जवान ने फायरिंग की आवाज सुनी और बिना वक्त गवाए शिप की ओर बोट मोड़ दी और एक आतंकी पर कूदकर उसे समुद्र में गिरा दिया, जिससे बाकी आतंकी जवान पर गोलियां चलाने लगे। लेकिन जवान ने जवाबी फायरिंग करके सभी आतंकियों को ढेर कर दिया। सभी की जान बच गई, लेकिन किसी ने जवान को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।